मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा कि इस तरह के स्टाइल से आप कारोबार नहीं कर सकते। भाई कर सकते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि फार्म प्रॉफिट में नहीं जा सकता। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निसार अहमद दूल। आप देख रहे हैं दूल गोट फार्म का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। सुबह सुबह का टाइम है। आज मैं आपको मोटिवेट नहीं करने लगा, आज मैं आपको डराने लगा हूं कि किस बंदे ने बकरी फार्मिंग नहीं करनी। दोस्तों, किसी भी काम के लिए ना कुछ शराइत होती हैं काम करने से पहले की, और कुछ एहतियाती होती हैं जब आप काम कर रहे होते हैं उसके दरमियान की। तो आज मैं आपको स्टार्ट वाली शराइत बताता हूं और साथ आपको डराता हूं कि अगर आप इस शराइत पर पूरा नहीं उतरते तो फिर बकरी फार्मिंग आपके लिए नहीं है। तो चलें शराइत का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, बकरी फार्मिंग के लिए सबसे पहली शर्त है कि आप किसी गांव में हों। अगर आप सिटी में रहते हैं, गांव में नहीं रहते, तो मेरा ये मशवरा है कि आप बकरी फार्मिंग के करीब बिल्कुल भी ना जाएं। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, एक आधी मैं आपको शॉर्टली बता देता हूँ। दोस्तों, जो गांव में बैठकर एक बंदा बकरी फार्मिंग कर रहा है, उसकी बकरी का खर्चा अगर आएगा 20-30 रुपये और हमारा 20-30 रुपये खर्चा आ रहा है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। तो शहर वाले मेरे भाई का खर्चा 200 रुपये से लेके 500 रुपये तक आएगा। जब हमारे जानवर तैयार हो जाएंगे तो रेट दोनों का सेम लगना है। सो आपकी फार्मिंग नाकाम हो जाएगी। दूसरी दोस्तों शर्त यह है कि आपके ख़ानदान में से किसी बंदे ने या आपने बकरी फार्मिंग पहले की है, मतलब कि जो आपका ख़ानदानी बैकग्राउंड है वो ज़मींदारी से रिलेटेड है या नहीं है। और अगर आपने सिर्फ यूट्यूब से बकरी फार्मिंग देखी है, सुनी है, समझी है और आपने कागज़ पर उसकी फिजिबिलिटी बनाई है, तो दोस्तों बकरी फार्मिंग कागज़ पर नहीं होनी, बकरी फार्मिंग आपकी डायरी पर नहीं होनी। बकरी फार्मिंग दोस्तों प्रैक्टिकल है, और ये 24 घंटे का प्रैक्टिकल है और 110% प्रैक्टिकल है। इसमें थ्योरी वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, तीसरा दोस्तों वो बंदा कि जिसने बकरियों को जो चारा डालना है वो अपना पैदा ना करे। उसने एक माइंडसेट बनाया है कि मैंने बकरी फार्मिंग करनी है, चारा मैंने बाय कर लेना है, मैंने ये जिनस बाय कर लेनी है, तूड़ी बाय कर लेनी है। मतलब कि आपने सारा जो उनको चारा देना है, खुशक या सब्ज़, वो आपने बाय करना है, आपके घर का नहीं है। दोस्तों, अगर बकरी फार्मिंग के लिए आपका चारा घर का नहीं है तो मेरा ये मशवरा है और हमारा ये मानना है कि उस बंदे को बकरी फार्मिंग के करीब भी नहीं जाना चाहिए। वही मसला पीछे वाला, अगर हमें सब्ज़ चारा 2-4 रुपये किलो पड़ेगा तो शहर बैठे बंदे को 20-25 रुपये केजी पड़ेगा। उसमें से भी अगर वो 10 किलो चारा लेगा तो 2.5-3 किलो पानी होगा और 7 किलो बकाया उसको चारा बचेगा। लिहाजा वो मार्केट को कम्पीट नहीं कर सकता। और दोस्तों, चौथा वो बंदा कि जो इसको जॉब समझता है, मतलब कि मैं 4 घंटे ड्यूटी दूंगा, 2 घंटे दूंगा या 8 घंटे दूंगा और मेरी फार्मिंग चलती रहेगी। बिल्कुल आपकी फार्मिंग नहीं चलेगी। आपको अपने फार्म पर 24 घंटे नज़र रखनी पड़ेगी। सुबह शाम आपको विजिट सारा खुद करना पड़ेगा, और अगर आप प्रैक्टिकल खुद साथ करते हैं तो फिर ज़्यादा चांस होते हैं कि आप इसको कामयाब कर सकें। लिहाजा ये जॉब नहीं है, ये अपना काम है और ये बड़ा मेहनत तलब काम है। पांचवी शर्त और पांचवा बंदा वो बंदा कि जो कहता है कि मेरे पास टाइम नहीं है, उसने फार्मिंग सीख ली है, टाइम उसके पास नहीं है, इन्वेस्टमेंट उसके पास मौजूद है। इसमें अक्सरियत वाले बंदे वो होते हैं जो आउट ऑफ कंट्री होते हैं, और कुछ हमारे पाकिस्तान में भी होते हैं। वो कहते हैं हम फार्म बना लेंगे, को हम 6 माह बाद या साल बाद चक्कर लगाएंगे। जो मकामी बंदा है वो कहता है मैं 8-10 दिन के बाद, महीने के बाद अपने फार्म पर आ जाया करूँगा। लिहाजा मेरे जो मुलाजमीन हैं वो मेरा फार्म रन कराएंगे। मतलब कि वो डॉक्टर रख लेगा, मुलाजम रख लेगा, मुंशी रख लेगा। दोस्तों, इस स्टाइल से कभी भी आपका फार्म कामयाब नहीं होगा। आपको फार्म के ऊपर खुद रहना पड़ेगा।
आप फार्म को जिस नज़र से आपने बकरियों को देखना है दोस्तों, आपका मुलाजिम कभी भी नहीं देख सकता। अच्छा, ये तो होंगी 5 शराइत मैंने जो आपको बता दी। मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों के मुझे मैसेज आने हैं, बहुत सारे लोगों ने मेरी वीडियो के नीचे कमेंट करना है कि भाई बकरी फार्मिंग के लिए ये शराइत पूरी होना ज़रूरी नहीं है, और वो कहेंगे कि हम खुद ये काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप ये काम कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, आप काम कर रहे हैं, मगर जिस दिन आपका फार्म प्रॉफिट में गया तो उस दिन आपने हमें लाजमी बताना है। अगर आपकी ये शराइत 5 पूरी नहीं करते तो आप शौक़ के लिए कर लें आप अपने घर के लिए जानवर पाल लें, 1-2 बकरा कुर्बानी के लिए पाल लें, आप अपना शौक़ पूरा कर सकते हैं, मगर आप कारोबार नहीं कर सकते। अगर आपने कारोबार करना है तो ये जो 5 की 5 शराइत हैं, इन पर आपका पूरा उतरना ज़रूरी है।